क्या आप जानते हैं इस धरती पर कुछ जानवर इतने तेज हैं कि वो पलक झपकते ही गायब हो सकते हैं। चलिए जानते हैं दुनिया के सबसे तेज जानवरों के बारे में। नंबर 1 चीता। चीता जिसे धरती का सबसे तेज धावक कहा जाता है। यह अद्भुत जानवर 0 से 100 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड सिर्फ 3 सेकेंड में पकड़ लेता है। किसी भी शिकार के लिए इससे बच पाना नामुमकिन है। नंबर 2 पेरेग्रीन। पेरेग्रीन फाल्कन ये पक्षी दुनिया का सबसे तेज शिकारी है। इसकी उड़ान की गति 390 किलोमीटर प्रति घंटा पहुँच सकती है, जो इसे आसमान का बादशाह बनाती है। नंबर 3 ब्लैक मार्लिन। ब्लैक मार्लिन समुद्र के अंदर यह जानवर 132 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तैर सकता है। यह मछली पानी में इतनी तेजी से भागती है कि शिकार भी इसे देख नहीं पाता है। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।